जय हिंद दोस्तों, वेलकम बैक टू आवर ब्रांड न्यू वीडियो। और आज का जो वीडियो है आप लोगों को पता चली गया होगा थंबनेल देख के। और वीडियो हम लोग का ये जो वीडियो है हम लोग के यूट्यूब चैनल का सबसे ज़्यादा ट्रेंडी वीडियो, जिसमें ऑलमोस्ट 3.5 लाख व्यू है। तो इसी के रूप में हम लोग पार्ट 3 लेके आए इसका। और आप लोगों को आई गेस बहुत अच्छा लगेगा ये वीडियो देखना। और ये इंट्रो करने का मेन मोटिव ये है कि आप लोगों को पता ही होगा कि इतना ट्रेंड चल रहा है, जज प्रभुदेव सर जी का एक्सीडेंट हो गया है। हम लोग सब खाली उन लोग कई उन्हीं के पास देख रहे हैं, उनका पाँव टूट गया, ये है वो है। और जो एजेड पर्सन मर गया, उनके मैंने डेथ कर रही है, एक्सपायर कर गया, उनके फैमिली का क्या होगा, ये सब कोई नहीं देख रहा है। तो उनका क्या है, जज प्रभुदेव का उनका पैर टूटा है, ठीक भी हो सकेगा, उनके पास पैसा भी है, और जो फैमिली है उनका क्या देखा जाएगा। हाँ एग्जैक्टली, सीन है कि जज प्रभुदेव सर जी के बारे में सोच रहे हैं हम लोग भी कि इतना बुरा उनका एक्सीडेंट हुआ, उनके पास नया नया एसयू लिया था, उनका एक्सीडेंट हो गया तो गाड़ी का भी खर्चा। लेकिन हम लोग ये सोच रहे हैं, एक साइड जज प्रभुदेव जी के बारे में सोच रहे हैं क्योंकि उनका इतना फैन फॉलोइंग है, वो तो गेट वेल सून हो जाएंगे। लेकिन जो डेथ कर गया उनके फैमिली का क्या, उनके परिवार का क्या, जिनका इनकम का सोर्स बस वही आदमी हो सकता था मे बी। तो उनके लिए भी विशेष करो कि उनकी फैमिली को कुछ ना कुछ मिल जाए आप लोगों की तरफ से। तो जज प्रभुदेव सर भी जल्दी से गेट वेल शूट करेंगे और अच्छा सा कंटेंट आप लोगों के लिए बनाएंगे, उनके लिए विशेष करो। और हमारे पूरे टीम की तरफ से जज प्रभुदेव जी को बहुत सारा वेल विशेष, और जो डेथ कर गया उनके लिए भी बहुत ज़्यादा वेल विशेष। और आप लोग इस वीडियो को देखो, आई होप कि आप लोग ये वीडियो पसंद आएगा ज़्यादा प्यार दो और लाइक दो, सब्सक्राइब करो, क्योंकि बहुत दिनों बाद हम लोग आए हैं ये वीडियो लेके। तो ज़्यादा थोड़ा कमेंट करो जिससे कि वीडियो थोड़ा रीच करे। आई होप कि आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल पर नया तो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं बहुत जल्दी नए वीडियो। जी कर सूंघता रहूं क्या इतना मीठा तूने पाद है मारा हो, कितना प्यारा तूने पाद है मारा, जी करे सूंघता रहूं। क्या প্লাস্টিকের কলমে দেখো, প্লাস্টিকের কল কত করে কাকু পুরি? 2টো 12, 3টে 18। असंभव असंभव बेचौद असंभव। रिजर्वेशन टिकट platform number 4. Please press
রিজার্ভেশন টিকিট এখান থেকে হবে না কোথা থেকে হবে? হ্যাঁ এখান থেকে আরে কাউন্টারে দাও और वो जो लाल वाला बटन है उसमें भूकंप लेके आओ या फिर भूचाल, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।